सर्दी खांसी जुकाम से परेशान हैं, अगर आपको बबलगम जो कफ होता है, कफ से काफ़ी परेशान है, तो इसके लिए बहुत अच्छी दवा है। और आप रोज हम लोग खाते तो रोज़ हैं, लेकिन वही कि तरीका हम लोगों का थोड़ा सा अलग हो जाता है, प्रोसेस अलग हो जाता है खाने का। और हम जिस तरह का प्रोसेस अपनाते हैं उसका परिणाम भी उसी तरह से होता है। तो हम खाते तो रोज़ हैं, लेकिन खाने का तरीका थोड़ा सा बदलना है, बस करना कुछ नहीं है। अगर आपको बगलगम है, कफ है, जुकाम खांसी से परेशान है, नाक से पानी गिर रहा है, तो इसमें करना क्या है कि बस आपको 5-5 ग्राम हल्दी जो है, 5 ग्राम हल्दी का चूर्ण जो है सुबह और शाम गर्म पानी के साथ सेवन करेंगे। इससे आपको जो है काफ़ी जो है शरीर कफ में काफ़ी राहत मिलेगी। सर्दी जुकाम आपका मुख छूट जाएगा। कफ हल्दी को जो है वो हल्दी जो है वो शरीर को इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ा देता है। जो शरीर का जो मौसम पर जैसे सर्दी जुकाम जो होता है वो मौसम में बदलने के कारण होता है, मौसम परिवर्तन होता है, तो उसके कारण शरीर जो एडजस्ट नहीं कर पाता है मौसम के अनुकूलित होने में समय लगता है शरीर को, इसी कारण जो सर्दी जुकाम वगैरह हो जाता है। ये आदमी कभी ठंडा गर्म पानी पीता है मौसम के हिसाब से, तो उससे भी सर्दी खांसी जुकाम का प्रॉब्लम हो जाती है। या कुछ लोगों का जो शरीर का प्रकृति होती है वो कफ प्रकृति के लोग होते हैं, तो उनको ज़्यादा परेशानी होती है। जो कफ प्रकृति के लोग होते हैं या बच्चे होते हैं या बूढ़े लोग जो होते हैं उनको कफ की काफ़ी समस्या रहती है, क्योंकि इनका जो कफ का जो इनका जो बढ़ा रहता है हमेशा। तो इसके लिए बहुत सस्ती व बहुत अच्छी दवाई है आपके सबके घर में उपलब्ध, आसानी से उपलब्ध है। ये 5-5 ग्राम हल्दी का चूर्ण जो है वो सुबह शाम गर्म पानी के साथ सेवन करेंगे। इससे आपको जो है काफ़ी सर्दी खांसी जुकाम में काफ़ी राहत मिलेगी, और जो कफ है वो धीरे धीरे आपका निकल जाएगा और आप काफ़ी राहत महसूस करेंगे।